नमस्कार दोस्तों, एवरीथिंग अभिषेक यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। मैं हूं अभिषेक। आपको मैं बताने वाला हूं इस वीडियो के माध्यम से कि मैंने बिलियन का चार्जर मंगवाया है। देख सकते हैं आप, ये मेरा चार्जर है। आप देख सकते हैं ये इसमें चार्जर मैं मंगवाया हूं 200 कुछ रुपये का है। यहाँ पर प्राइस तो नहीं लिखा गया है क्योंकि ये प्रीपेड था। 238 रुपये का है। आप देखिए यहाँ पर, इसको हम खोलते हैं, ओपन करते हैं, इसमें देखते हैं कि क्या सब है। बेसिकली इसका रिव्यू मैंने पढ़ा था तो बहुत ही अच्छा आ रहा था रिव्यू सब। ये हमारा ये बिल हो गया, देख सकते हैं आप, 229 रुपये का है और इसका प्राइस कुछ ज़्यादा था। मैं इसे रिबेट पे ख़रीदा हूँ, छूट मिला हमको फोन पे से पेमेंट करने पे है। देख सकते हैं स्टार, ये फ्लिपकार्ट प्लस का मेंबर हूँ, इसके लिए हमको ये बहुत जल्दी पहुँचा दिया गया है। जैसे कि मैं इससे रिलेटेड भी, फ्लिपकार्ट प्लस से रिलेटेड आप जानना चाहते हैं तो हमारे चैनल पे सब्सक्राइब कर लीजिए और देखिए, वहाँ पे बहुत सारे वीडियो मैंने बनाया है। ये हो गया उसका ऊपर से से यहाँ देख सकते हैं आप, इसमें कुछ स्पेसिफिकेशन दिया गया है। देख सकते हैं ये मॉडल है मेरा ESU320 वाइट चार्जर है जो कि 2 एम्पियर का है और 5 वोल्ट है। देख सकते हैं इसमें कंटेंट होगा, USB केबल है एक, उसके बाद चार्जर है एक, ये चीज़ दिया गया है। देख सकते हैं फ्लिपकार्ट ओनली। इस पर बिलियन जो है कंपनी इंडियन कंपनी है जो कि कोलकाता में है और वहीं से डायरेक्ट माल सप्लाई होता है। देख सकते हैं मेड फॉर इंडिया एंड मेड इन इंडिया लिखा गया है इसमें, बहुत ही अच्छा। इसका मैं पावर बैंक भी खरीदा था, बहुत ही अच्छा काम कर रहा है अभी। देख सकते हैं इसमें, मैं अभी खोल कर दिखाता हूँ इसमें क्या। एक चार्जर एडाप्टर है और मैं अनबॉक्सिंग करने में उतना माहिर नहीं हूँ। देख सकते हैं ये, देखिए ये केबल बहुत अच्छा, ये देख सकते हैं, देखिए मैं दिखा रहा हूँ थोड़ा। देखिए यहाँ पे देख सकते हैं ये ब्रांड लिखा हुआ है, ब्रांड नेम, और बहुत ही अच्छे तरीके से बिल्डिंग क्वालिटी जो है, बिल्ड क्वालिटी बहुत ही अच्छा है। और अभी मैं इसके केबल को देखता हूँ कि केबल का क्वालिटी किस प्रकार से है और चार्ज करने के बाद ही तो हमको पता चलेगा कि कितना फास्ट चार्ज करता है। ये देख सकते हैं इसमें 1 साल का 1 साल का नहीं, 6 महीने का वारंटी भी मिलता है। देख सकते हैं ये केबल क्वालिटी, नीचे करो, यहाँ देख सकते हैं केबल क्वालिटी बहुत ही अच्छा है, मोटा। देख सकते हैं केबल भी बहुत लंबा, लगभग 1-1.5 मीटर लग रहा है। यहाँ देख सकते हैं इसमें हम लगा के अभी अब चार्ज करते हैं, उसके बाद देखते हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। लाइक एंड शेयर, सब्सक्राइब कीजिए।